आज है हमारे फार्म पर 3000 चिक्स का पहला दिन। इनको हम फार्म के अंदर ओपन कर रहे हैं और सारे के सारे चिक्स को कुछ इस तरह से फार्म के अंदर ओपन किया जाता है। एक एक चिक्स को बॉक्स से निकाल करके अगर रखेंगे फार्म के अंदर तो भाई सुबह से शाम हो जाएगी। तो आप भी जब चिक्स मंगाएं तो कुछ इस तरह से फार्म के अंदर ओपन किया जाता है। कोई नुकसान नहीं होता इनको शुरू में पीने के लिए गुड़ का शरबत दिया जा रहा है, जिससे कि इनके ऊपर का स्ट्रेस बिल्कुल ख़त्म हो जाए। ये 2 घंटे तक दिया जाता है। इसके बाद इनको खाने के लिए दाना दिया जाता है। अभी बाहर बारिश का मौसम हो रहा है तो पर्दे भी लगाने ज़रूरी है, काफ़ी तेज़ हवाएं चल रही है बाहर। ये था हमारे फार्म में पहले दिन का काम। अगली वीडियो देखने के लिए हमें फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा।